हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे। So guess where we are? No, we're not in Japan now. I can't hear you speak up. No, we're not in Pakistan. No. Let me give you a hint. Maple syrup and pancakes. I like that combination. Yeah, you're right. We're in Canada. Good job. Yes, we are in Canada. So we have been like a bit busy because we can't really make videos and also adjust to the new weather, and being in Canada is a bit hard. So yeah, we'll try to make more videos for you guys, mostly on the weekend when I'm maybe not at school and I have holidays, and when my dad is not in his work. Yeah. So we'll try to make more videos for you and also be in the weather. And today it's very cold, right? Yeah. सो गाइस, बहुत ज़्यादा सर्दी होने की वजह से मैंने एबिगेल को अंदर भेज दिया। तो अभी आपको थोड़ा सा विज़िट करवाते हैं यहाँ पे हमारे एरिया में। यहाँ पे देखिए कि कितनी ज़्यादा स्नो कल रात को हुई है। तो लेट मी शो यू। ये देखें, तकरीबन 1 फुट से भी ज़्यादा बर्फ़ थी रात को, और स्टिल अभी तक ऐसे वैसे की वैसे ही है। और ये सिर्फ ड्राइववे साफ़ की हैं लोगों ने, अदरवाइज़ स्नो तो बिल्कुल भी साफ़ नहीं की। सो देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्नो है इधर। तो ये स्नो भी काफ़ी कहीं कहीं पे सॉफ्ट है, कहीं कहीं पे बहुत ज़्यादा हार्ड है। सो सूरज भी निकला हुआ था आगे। ये बड़ा खूबसूरत लगता है सूरज, जब बर्फ़ पड़ रही हो और सूरज निकला हो और सूरज की सनशाइन ऊपर पड़ रही हो तो बहुत ज़बरदस्त लगता है, बड़ा अच्छा लगता है, अच्छा फील होता है। अभी मैंने सुना था कि मेरे ख्याल 2 से 3 स्टॉर्म और आएंगे और काफ़ी ज़्यादा स्नो होगी। So I hope you like this video. Please like, share and subscribe to our channel. Bye bye.